हेलो फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग खाना खाने बैठा है। आज खाना में क्या क्या देखिए, बढ़िया आइटम बनाए खाना में। अरे मछली एकदम बड़ा वाला माठा ले लिया मछली का, ये देखिए पूरा गोटा मछली का माठा। और इधर है फ्राई किया हुआ चिकन, लोकल चिकन फ्राई किया है। इधर मछली चिकन सब ले गया। इधर अंडा है मछली का। अभी खाना खाना शुरू करेगा अभी।